कॉफी का छोटा सा टुकड़ा, सभी जगह से एकदम सही। यही है सही। इसको पीसता हूँ। वेरी गुड। अब पीसने के बाद इसको केटल में डालता हूँ। हो गया तैयार। बस अब इसे उबालने की देरी है। आंच को थोड़ा सा तेज कर दूं। कॉफी, मेरी कॉफी। जल्दी उबाल, अब हमारा दिमाग उबलने लगा है। उबल गई।